आप भी दें अपनी राय, लेकिन उससे पहले पूरी घटना देख लीजिए। इस वीडियो में दिख रही घटना आपको विचलित कर सकती है। हालात ऐसे हैं कि हम ठीक से पूरी तस्वीर भी आपको दिखा नहीं सकते। दरअसल पूरी घटना जींद के सफीदो उपमंडल के गांव भुसलाना की है, जहां देर रात उस वक्त हैवानियत की हदें पार हो गई जब एक कलयुगी बेटे ने अपने ही माता पिता को बेरहमी से पीट डाला। इस घटना का एक वीडियो भी वायरल हुआ। वीडियो को जिसने भी देखा उसकी आत्मा कराह उठी कि आखिर कोई बेटा इतना हैवान कैसे हो सकता है। हर कोई इस घटना की भर्त्सना कर रहा है और बेटे के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहा है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि कुछ लोग बुजुर्ग को बचाने की भी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन दरिंदे बेटे ने रिश्तों की मर्यादा को तार तार करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी और अपने माँ बाप को पीट पीट कर लहूलुहान कर दिया। देर रात पीड़ित बुजुर्ग दंपति को ग्रामीणों ने अस्पताल में भर्ती करवाया, लेकिन डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार देकर दोनों को पीजीआई रेफर कर दिया। वहीं बुजुर्ग दंपति ने अपने बेटे और बहू के साथ साथ उसके ससुराल वालों की भी शिकायत सफीदो सदर थाने में की। एक बेटे का अपने ही माँ बाप के ऊपर जुल्म सितम, उनके शरीर पर पड़े घाव और खून के निशान बताने के लिए काफी हैं। पीड़ित बुजुर्ग सीना शेख और उनकी पत्नी रोशनी ने रोते हुए कहा कि उनके 2 बेटे हैं। बड़े बेटे की बीमारी के चलते मौत हो गई और उसके बाद बहू की भी मौत हो गई। अपने बड़े बेटे के बच्चों की परवरिश भी वे खुद ही करते हैं। उसके बाद से उसका छोटा बेटा कलीम और उनकी पत्नी उनके बंटवारे को लेकर लगातार उन्हें प्रताड़ित करते रहते थे। उन्होंने झगड़े को शांत करने को लेकर मकान का आधा हिस्सा भी छोटे बेटे के नाम कर दिया था, जिसके बाद वे जमीन के आधे हिस्से की मांग करने लगे, लेकिन वे उन्हें तीसरा हिस्सा देना चाहते थे क्योंकि बड़े बेटे के बच्चे की जिम्मेदारी भी उनके ही ऊपर थी। लेकिन ये फैसला छोटे बेटे को नागवार गुजरी और छोटे बेटे और बहू ने मिलकर हैवानियत की सभी हदें पार कर दी। बहरहाल हैवान बने बेटे को जरा भी दया अपने माँ बाप पर नहीं आई। उनके दर्द और चीख पर भी उसका पत्थर बना दिल नहीं पसीजा। गनीमत बस इतनी रही कि शोर शराबा सुनकर ग्रामीणों ने आकर जान बचा ली, नहीं तो हालात कुछ और ही होते। सवाल उठता है कि आखिर ऐसी दरिंदगी भरी मानसिकता आती कहां से है, जिस बेटे के जन्म और खुशियों के लिए एक माँ बाप दर दर की ठोकरें खाकर उन्हें पाल पोस कर बड़ा करते हैं, वही बेटा जब हैवान बन जाए तो किससे गुहार लगाएं। सूर्या समाचार के लिए जींद से सुनील पवार की रिपोर्ट। तो आपने पूरी घटना देखी कि आखिर कैसे एक कलयुगी बेटा चंद जमीन के टुकड़ों की खातिर हैवान बन गया और अपने ही माँ बाप को पीट पीट कर लहूलुहान कर दिया। दरअसल इस तरह की घटनाएं लगातार देखने को मिल रही हैं। ऐसे में जब रिश्तों की मर्यादा तार तार होती है तो सवाल कई खड़े होते हैं और ऐसे ही कुछ सवाल और भी हैं जो सूर्या समाचार लेकर आया है। आखिर कैसे कोई बेटा अपने माँ बाप के साथ ऐसी हैवानियत कर सकता है, ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि वही माँ बाप है जिन्होंने पाल पोस कर बड़ा किया है बेटे को। हैवानियत की ये हदें पार कैसे हो सकती है? क्या रिश्तों के मायने समय के साथ बदल गए हैं? ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है जो सूर्या समाचार उठा रहा है। क्या ये मानसिक विकृति है? ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है जब इस तरीके की घटनाएं देखने को मिलती है। समाज में फैल रही ऐसी मानसिकता पर कैसे विराम लगे, क्योंकि अगर विराम नहीं लगता तो समाज दिन ब दिन गर्त में चला जाता है। बुजुर्गों की सुरक्षा कैसे सुनिश्चित हो, यह भी एक बहुत बड़ा सवाल है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस कार्यक्रम की और लोगों से उनकी राय जानते हैं, लेकिन उसी के साथ ही हमारे साथ एक मेहमान जुड़ रही हैं। डॉक्टर मीना व्यास पटेल हमारे साथ जुड़ रही हैं, मनोचिकित्सक हैं। मीना जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका सूर्या समाचार पर।
मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है मीना जी? जी बिल्कुल बिल्कुल, मुझे आवाज आ रही है आप? बिल्कुल मीना जी, ये जो तस्वीरें सामने आई है ना, ये जो तस्वीरें आज सामने आई है, ये कोई एक अकेली ऐसी तस्वीर नहीं है कि जो जींद से सामने आई है। ऐसी तस्वीरें आए दिन सामने आती है, पूरे देश भर से सामने आती हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि जिन बच्चों को, जिस बेटे को माँ बाप पाल पोस के बड़ा करते हैं, वो अगर उनके साथ ऐसी हरकत करता है तो क्या ये मानसिक विकृति है या क्या हो रहा है? बहुत बड़े सवाल है। जी जी, सही कहा आपने कि हमारे समाज में, हमारे सोसाइटी में बहुत सारी ऐसी घटनाएं हैं जो हम सोच भी नहीं सकते, और ऐसे रिश्तों को तार तार करते हैं कि हमें उन रिश्तों और उन परवरिश और हमारी समाज सोसाइटी की सिस्टम को पे सवाल खड़ा हो जाता है कि हम कैसी दुनिया में जी रहे हैं। हम हमारे बच्चों को के साथ किस तरह से व्यवहार करें कि बच्चे इस तरह का हमारे ऊपर अटैक ना करें, और पैसों के लिए, जमीन के लिए, प्रॉपर्टीज के लिए जो इस तरह से माँ बाप को जिस तरह से जो हालत उसकी करते हैं। तो देखिए, पहली बात तो ये है कि मानसिकता और विकृति वो डेवलप होती है या आती है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमजोरी हमारे समाज में पल रही है। देखिए, पहली बात ये है कि प्रॉपर्टी और जो भी मिल्कत होती है वो सारी पेरेंट्स की होती है, उसकी कमाई हुई होती है, आखिरकार वो बच्चों को ही दी जाती है। लेकिन हमारे समाज और सोसाइटी में इस तरह से हो रहा है कि हम लोग या तो बच्चों को इतना हद से ज्यादा प्यार करने लग जाते हैं, तो कुछ पेरेंट्स ऐसा करते हैं, पहले ही लिख देते हैं कि हाँ बेटा ये तुम्हारा है, तुमको ही बाद में तुमको ही देना है, तो हम दे देते हैं। तो फिर जाके वो बच्चे उसका केयर नहीं करते हैं। तो ये इसमें भी बदलाव लाने की जरूरत है। दूसरा ये है समाज और सोसाइटी, जहाँ पे हमारे समाज में वृद्धाश्रम बढ़ गए हैं, यहाँ पे बच्चे लोग वृद्धाश्रम में डालने लग जाता है। कहीं कहीं ऐसी विकृतियां हैं जहाँ माँ बाप को, अभी हमने जो वीडियो में देखा, दिल दहलाने वाले पूरे चित्र थे कि इस तरह से माँ बाप के साथ मारपीट हो रही है। तो ये हमारे समाज का एक बहुत बड़ा कलंक है। पर हमें ये भी सोचना पड़ेगा कि हमारे समाज में हम ही करते हैं, ये सारा चीज हमारे साथ ही होता है और हम ही करते हैं। कहीं ना कहीं हम कुछ छोटी छोटी बातें होती है लेकिन वो मिस कर जाते हैं, जो हमें हमारे बच्चों के साथ बैठ के जो टॉक करनी चाहिए, जो ट्रांसपेरेंसी जहाँ रखनी है वहाँ रखनी है, जहाँ अलर्ट होना है वहाँ अलर्ट होना है। अगर हम ये सारी छोटी छोटी चीजें अगर हम नहीं करेंगे तो ये बच्चे हैं जहाँ पे इन लोगों को एक ही पल में सारी चीजें चाहिए, शॉर्टकट में सारी चीजें चाहिए। माँ बाप का पैसा, प्रॉपर्टी मिलेगा तो हमें कोई काम धंधा करना नहीं है और हमें फिर कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो पहली बात तो यही है कि जब ये बच्चे टीन एज के होते हैं या ये होते हैं, घर का जितना भी पैसा है, मिल्कत है, प्रॉपर्टीज है, बिजनेस है, जो भी है, उसके साथ बैठ के पहले इसको काम की आदत डालनी चाहिए, जो हम नहीं डालते हैं, कभी कभी बहुत मिस कर जाते हैं। उसके साथ बैठ के बोलना पड़ेगा कि ये चीजें ये बिल्कुल, यानी ये कमी सिर्फ एक तरफ से नहीं, तमाम तरीके की कमियां होती है जिस पर हर क्षेत्र पर ध्यान देना जरूरी है। मीना जी, मैं आपके पास लौटूंगी क्योंकि लोगों की राय हम जानते हैं, तो ऐसे में दर्शक जुड़ने शुरू हो गए हैं। पहली दर्शक हमारी जुड़ गई है, नाजिया जी नू से जुड़ गए। नाजिया जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपकी आवाज में। जी मैडम, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। देखिए नाजिया जी, आपने भी तस्वीरें देखी होंगी, ये तस्वीरें जींद की हैं जहां पर माता पिता को एक बेटे ने बेरहमी से पीटा। लेकिन ये अकेला मामला नहीं है, ऐसे अलग अलग मामले अलग अलग जगहों से आते रहते हैं। तो इस पर आपके क्या विचार है? क्या कानून में बदलाव होना चाहिए? किस तरीके की मानसिकता लोगों की आजकल हो गई है कि इस तरीके से माँ बाप को ही पीटते हैं? मैडम, इसके लिए तो बहुत ही कठोर कानून होना चाहिए। और ऐसे जो बच्चे हैं जो माँ बाप को ऐसे पीट रहे हैं, बताइए, कहते हैं बेटे सहारे होते हैं और वो इस तरीके की हरकत करेंगे तो फिर माँ बाप कहाँ ही जाएंगे। और यही नहीं, अक्सर अब तो सोशल मीडिया पे आए दिन ऐसे वीडियो आते रहते हैं, कहीं बुजुर्ग को मार रहे हैं, कहीं घर से बाहर निकाल दिया है, कोई खाना नहीं दे रहा है, कोई कमरे में बंद करके चला जा रहा है। अत्याचार की ऐसे सीमा पार हो चुकी है। तो कानून बहुत सख्त होने चाहिए। और जैसे ये मामले पुलिस में जाए तो पुलिस को तो इतना पीटना चाहिए इन लोग को कि अगली बार हाथ उठाने की हिम्मत ही ना कर सके ऐसे लोग। और दूसरे लोग भी सीख लें, ऐसी सजा मिले कि सीख मिले और आइंदा से कभी कोई ऐसा सोचे भी ना। ये वीडियो कितना डराने वाला है। इतनी बुजुर्ग महिला है, वो इतने मोटे डंडे से वो उनको पीट रहा है, बहुत ही डराने वाला है। तो कानून बहुत सख्त हो जाना चाहिए। जो बुजुर्गों पर अत्याचार कर रहे हैं
उन लोगों पे तो सख्त कानून होना चाहिए, उनको जेल में भी डाला जाए, मोटी सजा भी हो। और ये जो संपत्ति में बंटवारा, मतलब जो संपत्ति मांग रहा है ये लड़का, इसको तो एकदम बेदखल कर देना। बिल्कुल, निश्चित तौर पर गुस्सा आता है नाजिया जी। बहुत धन्यवाद आपका, अपनी राय आपने साझा की, बेशकीमती। तो गुस्सा जाहिर तौर पर आता है जब इस तरीके की तस्वीरें सामने आती हैं, क्योंकि लगातार दर्शक जुड़ रहे हैं। तो विपिन, हमारे एक और दर्शक हमारे साथ जींद से जुड़ गए हैं। विपिन, बहुत स्वागत है आपका, आपकी आवाज में आपकी राय जानना चाहेंगे। जो तस्वीर हम दिखा रहे हैं, जींद का ही ये मामला है, क्या आप कहेंगे? और नौजवान बेटे, वो बेटे जिन्हें पाल पोस कर बड़ा किया जाता है, अक्सर ऐसी तस्वीरें सामने आती है कि पिता की हत्या कर दी, माता की हत्या कर दी, प्रॉपर्टी पर को लेकर विवाद कर रहे हैं। जी मैं बिल्कुल, कहीं ना कहीं एक पूरे इंसानियत को शर्मसार करने वाली एक घटना हमारे जिंद शहर में देखने को मिली है कि एक कैसे कलयुगी बेटा अपने ही बुजुर्ग माता पिता को कुछ जमीनी बात को लेकर इतना बेरहमी से पीटता नजर आ रहा है। और जिस माँ बाप अपने बेटे के लिए इतनी ख्वाहिशों से अपने उनका पालन पोषण करता है कि भाई ये हमारे बुढ़ापे में हमारा सहारा बनेगा, लेकिन जब ऐसी घटना समाज में होती है तो कहीं ना कहीं पूरे ही समाज को इसमें नीचा देखने वाली बात होती है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं सरकार को भी कुछ ठोस कानून बनाया जाना चाहिए ताकि जो बुजुर्ग माता पिता हैं, अगर कुछ ऐसी घटनाओं के साथ घटती है तो वो भी कानून का सहारा ले सके। क्योंकि हम कई बार देखते हैं कि जिस तरीके से घर में कुछ विवाद बढ़ जाता है या फिर कोई अड़ोस पड़ोस है, तो उसमें जो बुजुर्ग माता पिता है वो ज्यादा अत्याचार का सामना करना पड़ता है। या फिर घर में जैसे अगर बहू अच्छी नहीं आती है या फिर उनके माता पिता को देखकर वो राजी नहीं होती है तो उनको भी जिसका काफी प्रताड़ित किया जाता है, वो भी टॉर्चर होते हैं। और इन्हीं गहरे गमों की वजह से जो आजकल जो बुजुर्ग माता पिता हैं जी वो अनाथ आश्रम में रह रहे हैं। इसकी वजह से भी कहीं ना कहीं एक देश को सोचने वाली बात है कि जब जो इस माता पिता जो हमारे लिए जिंदगी भर अपना कर्ज अदा करते हैं कि हम उसका कर्ज 7 जन्म तक नहीं उतार पाते, लेकिन पता नहीं कैसे लोगों के विचार बन जाते हैं कि वो अपने माता पिता के प्रति जितना कुर हो जाते हैं। बिल्कुल विपिन जी, बिल्कुल। और ये लोग कहीं और जगह से नहीं आते, हमारे ही समाज के लोग हैं। फिलहाल बहुत धन्यवाद आपका अपनी राय साझा करने के लिए। लगातार दर्शक जुड़े, एक और दर्शक हमारी जुड़ चुकी है, हर्षिता दिल्ली से जुड़ चुकी है। हर्षिता, मामला अकेला जींद का नहीं, तस्वीरें आपने भी देखी होंगी और आए दिन देखती होंगी, क्योंकि जाहिर सी बात है आप फोन भी चलाती होंगी, सोशल मीडिया भी यूज करती होंगी। तो ये जो खबरें आती है अपने माँ बाप को जो प्रताड़ना जो बच्चे देते हैं, इसको लेकर आपकी राय क्या है? क्योंकि एक युवा आप भी हैं। आजकल जो भी चल रहा है सोशल मीडिया पे एक ट्रेंड बन चुका है, जो कि ये बहुत गलत है। अगर हम देखते हैं कि बचपन में अगर बच्चे से कोई गलती हो जाए या फिर बच्चे को हल्का भी चोट लग जाए तो वही माँ पूरे दिन खाना नहीं खाती, उनके आंख से आंसू आ जाते हैं। और जबकि आज के जमाने में ये जो वीडियो सामने आ रहे हैं, जो माँ बाप ऐसे हाथ उठाते हैं, वो देख के अपने अंदर ही एक सवाल उठता है कि क्या हम इतने भी लायक नहीं कि जिस माँ ने हमें अपने गोद में 9 महीने, पहली बार तो सब में अपने 9 महीने रखा, उसके बाद उन्होंने हमें पाला पोसा, उनके साथ ही हम ऐसा कर रहे हैं। ये जमाना किस ओर जा रहा है समझ नहीं आ रहा। ये बहुत ही गलत है और उस व्यक्ति को नहीं, जो भी अपने माँ बाप के साथ गलत करता है उन सबको सजा मिलनी चाहिए, कड़ी से कड़ी। बिल्कुल, निश्चित तौर पर सजा मिलनी चाहिए। हर्षिता, बहुत धन्यवाद आपका अपनी राय हमारे साथ साझा करने के लिए। तो देखिए, मात्र इस वीडियो की ही बात नहीं है, ऐसी कई सारी वीडियोस आती है, गुस्सा लोगों में होता है। लेकिन सवाल ये है कि जो लोग अपने माँ बाप के साथ अत्याचार करते हैं, जो लोग उन्हें प्रॉपर्टी के लिए परेशान करते हैं, जो लोग उन्हें बुजुर्ग में यानी वृद्धाश्रमों में भेज देते हैं, वो लोग हैं कौन? वो लोग हमारे ही समाज के लोग हैं और हम ही में से हैं। तो इसीलिए मानसिकता अगर बदलनी चाहिए तो पूरे सामाजिक स्तर पर बदलनी होगी। तो इसी को लेकर तमाम सारे सवाल हम उठा रहे हैं कि क्या ये जो घटनाएं देखने को मिलती है ये मानसिक विकृति है? और एक और दर्शक इसी के साथ ही अभिनव हमारे साथ जुड़ रहे हैं बुलंदशहर से। अभिनव, आप भी युवा हैं, जाहिर सी बात है कई बार सुनते होंगे कि माँ बाप के साथ बच्चों ने किसी तरीके की घटना को अंजाम दिया। कई बार खबरें आती है कि माता पिता को मार दिया, गुस्से में आकर उन पर वार कर दिया। कई बार होता है कि वृद्धाश्रम में डाल दिया। तो ये घटनाएं जो होती है, क्या ये कमी बच्चों की तरफ से होती है? क्या आपको लगता है कि किस तरीके का समाज एक तैयार हो रहा है? मैम, आपने सही कहा, हमारा समाज जैसे जैसे विकास कर रहा है वैसे ही बच्चे जो है माँ बाप के दुश्मन बनते जा रहे हैं। ये समाज के लिए गंभीर सवाल है। इसकी सबसे बड़ी वजह कहीं ना कहीं तालमेल की कमी है, संस्कारों में गिरावट आ रहा, सोशल मीडिया का प्रभाव इन सबका जो है सबसे बड़ा कारण बनता जा रहा है। जब बच्चों को अनुशासन स्वीकार नहीं होता है तो टकराव बढ़ जाता है। माँ बाप की बातों को लेकर रोक टोक समझकर बच्चे इसका विरोध करने लगते हैं, जो हिंसा तक पहुंच जाता है। इसका एक ही समाधान है कि बेहतर आपसी तालमेल हो, बच्चों को शिक्षा से जुड़ी संस्कार मिले।
बिल्कुल बिल्कुल अभिनय जी, बहुत अच्छी बात आपने कही कि एक बेहतर तालमेल होना चाहिए परिवार में। एक और दर्शक हमारी जुड़ी हैं, सुनीता जी दिल्ली से जुड़ी हैं। सुनीता जी, तस्वीरें आप देख रही होंगी हमारी टीवी स्क्रीन पर कि किस तरीके से एक बेटा अपनी मां को निर्मम तरीके से पीट रहा है। जींद की ये तस्वीरें हैं और विवाद है प्रॉपर्टी का। तो प्रॉपर्टी को लेकर जो बच्चे अपने माँ बाप को परेशान करते हैं, ऐसा समाज में क्यों होता है? कैसी मानसिकता बच्चों की होती जा रही है, इस पर आपकी राय क्या है? चलिए ठीक है, उनसे संपर्क हमारा टूट गया है, दोबारा जोड़ने का प्रयास करेंगे। तो लगातार मीना जी हमारे साथ बनी हुई है। मीना जी, आपने देखा किस तरीके की राय लोग रख रहे हैं, गुस्सा है उनमें कि भाई सख्त कानून बनना चाहिए, सजा होनी चाहिए, और ये भी कहा जा रहा है, कुछ दर्शक ये भी कह रहे हैं कि भाई आपसी सामंजस्य होना चाहिए। और आपने भी कहा कि बच्चों को पहले से ही एक अच्छी तालमेल के साथ रखना चाहिए, उन्हें एक अच्छी शिक्षा देनी चाहिए, बेहतर दिशा में लेके जाना चाहिए। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है मीना जी, हम ये सुनते हैं कि माता पिता का कत्ल तक लोग कर देते हैं। तो वो कैसी स्थिति होती है? मनोवैज्ञानिक होने के तौर पर, आप मनोचिकित्सक होने के तौर पर क्या सोचती है कि उस समय गुस्सा कितना हाई हो जाता है या फिर आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है कि ऐसी स्थिति आ जाती है कि माँ बाप को ही दुश्मन समझा जाता है? जी बिल्कुल, देखिए सही बात है, क्योंकि देखो बच्चों को अपनी लाइफ 20 इयर्स के बाद देखा है कि वो अपना फाइनल डिसीजन लेने पे आ गए होते हैं। कोई करियर का डिसीजन है या कोई मैरिज करके अपना फैमिली बसाने जा रहा है। तो ये 22 के बाद ये सारी चीजें प्रोसेस चलती है। अब ये दोनों चीजों में पैसे की अहमियत ज्यादा बढ़ जाती है कि आपको कहीं अपना करियर के हिसाब से आगे बढ़ना है तो आपको पैसे की जरूरत मीना जी माफ कीजिएगा, आपको बीच में मैं टोक रही हूँ क्योंकि लगातार दर्शक जुड़ रहे हैं तो बहुत जरूरी हो जाता है उनकी राय भी जानना। एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ रहे हैं, बीकानेर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, बहुत स्वागत है। आपका नाम क्या है वो भी बताइए। और नंदलाल जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। नंदलाल जी, अपनी राय बताइएगा। जो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं जींद की है, माँ बाप को पीटने वाला ये बेटा है। ऐसा एक बेटा नहीं, इस समाज में कई बेटे हैं। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है मैडम। क्या होना चाहिए ऐसे लोगों के लिए? ऐसे क्या होना चाहिए, उनको ऐसी दुर्गति होनी चाहिए जो मौत भी इसके पास नहीं आए और पड़ा रह जाए, ऐसी दुर्गति होनी चाहिए इनके साथ। बिल्कुल, बहुत धन्यवाद नंदलाल जी अपनी राय साझा करने के लिए। मीना जी, वापस आपके पास लौटना चाहूंगी, आपको बीच में मैंने रोका था, अपनी बात पूरी करें। जी, तो ये बात है कि बच्चों को पैसों की जरूरत ज्यादातर बढ़ जाती है और ऐसे में पेरेंट्स के साथ पेरेंट्स के खुद के कैलकुलेशंस होते हैं और ये उनके भी अपने बजट होता है, मैनेजमेंट होता है पैसों का, किसको कहाँ कितना यूज करना है, क्योंकि एजुकेशन में काफी कुछ लग चुका होता है। तो ये सारी चीजें बच्चों के साथ बैठ के ट्रांसपेरेंटली बातचीत करनी चाहिए, हेल्दी टॉक करनी चाहिए। लेकिन ये हर घर में संभव नहीं रहता है। कहीं ये चीजें काम कर जाती है कि बच्चे भी समझने लग जाते हैं और पेरेंट्स को रिस्पेक्ट करना शुरू करते हैं। लेकिन हमारे यहाँ पे ये हो गया है कि बच्चों को अपना करियर, सारा पैसा, सारी जरूरतें, सारी चीजें जो है उनको पैसे पे पेरेंट्स के ऊपर डिपेंडेंट रहना है और उनका पैसा अगर नहीं मिलता है तो शॉर्ट टेम्पर हो जाते हैं, हाइपर हो जाते हैं और उनको माँ बाप दुश्मन लगने लग जाते हैं कि हमारी आगे की लाइफ के लिए ये दुश्मन है, ये पैसे नहीं दे रहे हैं। तो ये सिचुएशन होती है। कायदे मजबूत होने चाहिए, फैक्ट है। लेकिन एक चीज मैं बताना चाहूंगी कि हमें थोड़ा अवेयर रहना पड़ेगा। हमारे आसपास में कहीं ऐसी फैमिली है, निश्चित तौर पर अवेयर रहना पड़ेगा, बच्चों को अच्छी शिक्षा देनी पड़ेगी और हर कदम पर देखना पड़ेगा कि वो कर क्या रहे हैं। फिलहाल बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए मीना जी आपका। तो लोगों की राय हम जान रहे हैं इस मुद्दे पर और लगातार दर्शक भी अपनी राय दे रहे हैं। और एक और मेहमान हमारे साथ जुड़ रहे हैं, राजेंद्र सिंह राणावत जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, पूर्व डीएसपी रह चुके हैं। राजेंद्र जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपकी आवाज कार्यक्रम में। मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है? राजेंद्र जी, आप मुझे सुन पा रहे हैं? हाँ सर। राजेंद्र जी, बहुत स्वागत है आपका सूर्या समाचार पर। हाँ सर। सर, पूर्व डीएसपी आप रह चुके हैं, कानूनी दांवपेचों को बहुत अच्छे से समझते हैं। ये तस्वीर हम जींद की दिखा रहे हैं जहां पर एक बेटे ने प्रॉपर्टी विवाद के चलते माता पिता को पीटा है। कई सारे ऐसे मामले सामने आते हैं, कई सारे, हर एक गली मोहल्ले से ऐसा एक मामला हर दूसरे दिन देखने को मिलता है। तो इस मामले में क्या होना चाहिए? ऐसा नहीं है कि कानून नहीं है, माता पिता के पक्ष में कानून भी है, लेकिन फिर भी ऐसी चीजें देखने को मिलती है। हाँ सर, कानून है। हेलो। और सख्ती से कैसे कानून को लागू किया जाए, क्या कुछ होना चाहिए? हाँ, कानून है, परंतु थाना प्रभारी अगर इंटरेस्ट ले तो कार्रवाई अच्छी से अच्छी हो सकती है। हेलो जी, आपकी आवाज आ रही है राजेंद्र जी, आप अपनी बात रखें। हाँ, आ रहे सर, आ रहे।
तो थाना प्रभारी अगर जो इंटरेस्ट ले तो अच्छी से अच्छी कार्रवाई हो सकती है। वो 151 में मुचल के लिए बंद किया जा सकता है और अच्छी सख्त अटेम्प्ट टू मर्डर की धारा लगाई जा सकती है। ऐसी स्थिति में जब ऐसे तो हमला होता है माता पिता पे, घर में मार रहा है तो 342 का केस बनता है जी। तो ये धारा अगर समझदार है, अकलमंद है, गुणवान है तो अच्छा काम हो जाएगा। बिल्कुल राजेंद्र जी, कई बार ऐसा होता है, बिल्कुल बिल्कुल आप अपना जवाब भी पूरा कीजिएगा। कई बार ऐसा होता है कि माता पिता भी सोचते हैं कोई बात नहीं, अपना ही बच्चा है, कोई बात नहीं, अपनी ही बहू है, तो वो इस प्रताड़ना को खुद भी झेलते जाते हैं। तो जब ऐसा होना शुरू हो किसी भी माँ बाप के साथ, किसी भी बुजुर्ग के साथ, पहला एक्शन उन्हें क्या लेना चाहिए? मेरी आवाज आप सुन पा रहे हैं राजेंद्र जी? हाँ आ रहा। मेरा सवाल आपने सुना है, मैं दोहराऊं? देखिए सवाल मेरा ये था राजेंद्र जी कि जब ऐसा कुछ होता है किसी भी बुजुर्ग के साथ, किसी भी माँ बाप के साथ, तो वो अपने बच्चों को ज्यादातर माफ कर देते हैं, लेकिन जब ऐसा होना शुरू हो तो पहला एक्शन उन्हें क्या लेना चाहिए कि बात इतनी आगे न बढ़े कि उन्हें मारपीट का शिकार होना पड़े? इस वजह से ऐसा माफी देते हैं, है ना? परंतु अब ऐसा होना भी नहीं चाहिए। बाकी ऐसा कि एक्शन तो उन पे होना चाहिए। जो बदमाशी कर रहे हैं, उस सोबत में आके लड़के माता पिता के साथ दुर्व्यवहार करते हैं। बिल्कुल निश्चित तौर पर जो गलत सोबत में आके गलत आदतें पड़ जाए, जैसे शराब पीने लग गए हैं और कोई ज्यादा गलत आदतें कर लेते हैं, तो इस वजह से इन लोगों का ऐसा होता है। इस वजह से इन पे सख्त एक्शन तो होना चाहिए। बिल्कुल, यानी अगर अच्छा जी बिल्कुल पुलिस भी सहयोग करे, और ये जो नशा वगैरह लोग करते हैं ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर इसमें बनता है कि लोग बुरे काम करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपनी कानूनी राय साझा करने के लिए। तो आपकी आवाज देख रहे थे आप, इस आवाज में हम आपकी आवाज को लोगों को सुनाते हैं। फिलहाल के लिए इस कार्यक्रम में बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए सूर्या समाचार। नमस्कार।